एक्सपायरी मेडिसिन खाई रोगी होई गले गुरुतर। बलांगीर भीमभोई मेडिकल रे एक्सपायरी डेट रो मेडिसिन एवं जड़े व्यक्ति को विपद रे पकाई देछि। देवगां ब्लॉक हगमुंडा गाँव मंगन राय प्रबल काश हेबारु गत 27 तारिख रे आउटडोर रे डाक्टर को देखाई मेडिसिन निरामय काउंटर रु आनिथिले। परे औषध खाइबा परे देह आहुरी बिगड़िला। फलरे उपर झर सीएचसी रे थिबा डाक्टर को देखाइबारु एहा एक्सपायरी मेडिसिन बोली कहा जायतिला। तेबे काश सिरप उपरे एक्सपायरी तारीख सेप्टेम्बर 2022 बोली उल्लेख रहिथिला। फलरे एक्सपायरी मेडिसिन बलांगीर भीमभोई मेडिकल रे देइथिबारु घटनार तदंत करिबा सह एक्सपायरी मेडिसिन देइथिबा मेडिकल कर्मचारी विरोध रे कार्यानुष्ठान दाबी करिसेंती मंगन राय। मते खासी हिकरी छाती चेथला कफ बाहरुथिला। डॉक्टर के देखानी जेते बेला एटा तमे गुटे एक्सरे टे करबो बेला से एक्सरे करियोनी एक्सरे करी आनला परे डॉक्टर टैबलेट भी लिखला और गुटे सिरप लिखला परे हेतके से जन काउंटर ने जन औषध मिलसी से काउंटर के मुई बोलनी आरो मते औषध देले। औषध देला परे डॉक्टर के भी देखानी। डॉक्टर बोला ठीक अछि एटा नेकरी खो बेला 27 तारीख खाइनी राती रे इनु बोला बेले लेट हला 28 तारीख खाइनी तारपरे से जेते बेले से सिरपटा खाइनी सिरप खाला पर मोर मुर चक्कर हो गला मते दुर्बल लागला पूरा असुस्थ लागला। तारपरे मोर पाखे गुटे मेडिसिन दुकान अच्छे डॉक्टर टाइप रो ऊपर झर रे पानी के नहीं करी इटा देखानी डाउट रे से कहला तू औषध नहीं खा ई सिरप नहीं खा तू खाले मरी जीवु इटा एक्सपायरी डेट तार गला न बोली करी जेते बेले कहला मुई तारपरे नहीं इटा किछि कंप्लेन करमी मु सीडीएम मोर पाखे बोली करी मुई चिंता करी करी सीडीएम मोर पाखे आसनी काना कोले सीडीएम कहले जन माने भी ना दायित्व रे अछन तांकर ऊपर एक्शन नमो। बलांगीर सीडीएम ऑफिस को जाई अभियोग करिबा परे सीडीएम मेडिसिन खाइछो कि नाही बोली पचारिबा सह मु पूरा बोतल पी देबी मोर किछि हेबनी भली जुक्ति बाढिथिले इंचार्ज सीडीएम। तेबे काश सिरप रे सेपरी देह किछि हेब नाही बोली सीडीएम कहिथिले। असुस्थ हेछि माने ताको तो चिकित्सा दरकार से तो असुस्थ थिला बोली मेडिसिन खाइछि एवं असुस्थ खाइके यदि औषध खाइला परे एक्सपायरी औषध खाइला परे यदि पुनी अधिका असुस्थ हेछि ताले से असुस्थ मध्ये चिकित्सा दरकार। तेणु से जो डाक्टर पाखे चिकित्सा होउछन्ते बा हमर बीबीएमसीएच रे बहुत सारे डाक्टर अछन्ते यदि से असुस्थ अछि ताले तार चिकित्सा दरकार। सर मेडिकल एक्सपायरी औषध दे जाउछि चेक न करि दबाटा भूल चेक न करके दबाटा गुरुतर भूल एवं एक्सपायरी मेडिसिन कहीं रखाला मुझे तुरंत वर्तमान से फार्मासी स्टोर फार्मासिस्ट मु डकैछि एवं से मु तदंत करिवि। तेबे घटना रे केते सत्यता रहिछि ता तदंत परे ही जणा पड़िबो। बलांगीर शरचंद्र मिश्रଙ୍କ सहित सुनील बेहेराଙ୍କ रिपोर्ट प्रतिदिन। ओडिया दैनिक खबर कागज प्रतिदिन आनिछि निश्चय उपहार योजना। 12 पृष्ठार दैनिक खबर कागज मात्र 5 टंका पढ़ंतु मास सारा आ मास शेष हकर को दियंतु 150 टंका एवं मास शेष दुईटी कूपन जहा खबर कागज भितर ही पाइबे एहाकू साइती रखंतु आउ आम उपहार गाड़ी बा आमर उपहार केन्द्र रु नहीं जानतु मन लाखी उपहार टीए। उपहार भितरे पाई परिबे ब्रांडेड मसला ब्रांडेड खाइबा तेल प्लास्टिक झुड़ी कुला टिफिन बॉक्स ग्लास वाटर बॉटल प्लास्टिक टब प्लास्टिक स्टूल टीए प्लास्टिक डस्टबिन कूपन दुईटी देई निज पसंदर ए सब उपहार भितरु गोटिए उपहार आपण निश्चय नहीं परिबे। सविशेष विवरणी पाई विजिट करंतु www.pratidintv.com किंबा कॉल करंतु 7077733842 रे। प्रतिदिन टीवी इन एसोसिएशन विथ आउटडोर पार्टनर Torrent Advertisers, Odisha's #1 advertisement agency, radio partner.